गाइस आज हमारे पास आईफोन XR आया है जिसका कि बैक ग्लास हमें ठीक करना है। इसका कलर मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है, चलो इसे ठीक करते हैं। गाइस अब हम इसका बैक ग्लास हटाते हैं, पहले जहां से क्रैक है वहीं से तोड़ना स्टार्ट करते हैं। गाइस हमें इसका ग्लास बहुत ही सावधानी से तोड़ना होगा और जल्दी से हम सभी हटा लेते हैं। गाइस अब हम इसको ब्रश से क्लीन करके इसका ग्लू लगा लेते हैं। गाइस मैंने इस पे ऑरेंज कलर का ग्लास लगा दिया है, आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। अब हम इस लड़की को इसका आईफोन दे देते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।